तो हे गाइस, वेलकम बैक टू कमेंट करने और ब्रांड न्यू ब्लॉग में। तो गाइस आज का ब्लॉग शुरू करें घर से आए फ्रेंड को चौंका संडे है आज। और आज भाई तो मैं उठ गया हूँ थोड़ा में होने बताते हैं काफ़ी ब्लॉग क्यों नहीं और जाएंगे आपका ब्लॉग में कभी फिर स्टार्ट करना पड़ेगा। तो फिर स्टार्ट करते रहना फिर स्टार्ट करने के बाद तो चलिए चलते हैं फिर स्टार्ट करने। ये रहा फ्रिज, वही देखो बुरी तो फ्रिज साफ करते हैं आप सुनते करने के बाद गाइस ये देख सकते हैं फ्रिज अभी पूरा मैंने खाली कर दिया है। सो ये पूरा फ्रिज खाली हुआ है, अंदर देखो भाई बहुत हो रहा है। ये देखो सब साफ करना पड़ेगा सही से। और एक तो कांच का ध्यान देता तो ये देखो और यहाँ पे रखा सारा सामान सब कुछ चीज़ें ऐसी हैं वो नहीं रखने की। तब ये देख सकते हो आप सॉसेज बहुत ही है मेरे घर पे सॉस खाई जाती है मैगी के साथ तो बहुत ही तो ये सब साफ करना है मैंने काफ़ी साफ नहीं अभी टेबल नहीं साफ करनी है डाइनिंग के काफ़ी ज़्यादा सामान फैला हुआ है तो सब सही करते हैं आपसे मिलते हैं थोड़ा साफ कर देंगे तब से आगे मिलेंगे ब्लॉग में। चलिए मिलते हैं ब्लॉग में। सारा सामान आ चुका देखो भाई सारा सामान यहाँ आ गया। यहाँ से धोते हैं हम सारा सामान को तो फिर इधर लगा देंगे। चलिए धोना शुरू करते हैं। फिर उसके बाद ये देख सकते हो इतना साफ हो गया मतलब आपको वीडियो की दिख रहा होगा शायद ये अभी दिख रहा होगा तो ये चीज़ से कि यहाँ से आइस का पानी ये टपक रहा है इस वजह से ये चालू हो जाएगा तो इसमें कितना सब अभी ये सब सही बात चीज़ करते हैं फिर आपसे मिलता है ब्लॉग में। सारा काम खत्म हो चुका है लेकिन सारा काम खत्म हो गया सारा काम खत्म हो गया अभी सब साफ हो गया। फ्रिज भी साफ कर दिया मैंने और डाइनिंग टेबल भी मैंने साफ कर दिया। साफ कर दिया फ्रिज भी साफ हो गया और अभी बस नमाज का टाइम हो गया अज़ान हो गई है अभी बस निकलते हैं 45 कितना मिनट है बस थोड़ी देर में निकलते हैं। साफ कर दिया बस निकलते हैं थोड़ा गंदी हो गई झाड़ू वगैरह लग जाएगी वो साफ हो जाएगा तो बस कुत्ता बन गया अभी निकलता हूँ मार्केट के लिए काम करते हैं उसके बाद सी ऑन द ब्लॉग अभी देखते रहिए। सो गाइस अभी हमारा डिनर टाइम है आज थोड़ा सा लेट हो रहा है डिनर 9 बजे तक जल्दी हो जाता है तो अभी मैं किचन में तो आपको थोड़ा दिखाता हूँ तो भाई किचन की हालत है कि नहीं मतलब साफ कर दूँगा भाई मम्मी को टाइम नहीं मिलता है दिखाता हूँ तो किचन की हालत बहुत बुरी हो रही है इग्नोर करना गाइस। ये हमारा रखा है खाना तो इसे गर्म करना है। अभी चिकन है दोनों में चिकन है इसमें थोड़ा इसमें देखते हैं दोनों वाला दोनों अलग अलग है दोनों को इसमें थोड़ा सा कोफ्ता बचा हुआ है कल का खत्म हुआ था अभी थोड़ा सा बचा तो वो करते हैं। और ये हमारी सिरके वाली प्याज तो ऐसी और रोटी भाई वहाँ रखी रोटी खाए चलो खाते हैं आपको दिखाते हैं। हम इसे गर्म करते हैं ओवन में। ये रहा हमारा ओवन ये हालत हो जाती है इसे साफ करके तो ऊपर मैं सोचा हूँ शिफ्ट करवा दूँ अपनी मम्मी की वजह से शिफ्ट करते हैं। मम्मी हाइट हो गया मैं मम्मी थोड़ा बिजी रहती हैं यार ऑफिस की वजह से और मम्मी सब काम में ही थक जाती हैं तो भाई मम्मी ये कैसे करेंगे मम्मी तो घर के काम में थक जाती हैं और ऑफिस का काम थक जाती हैं तो अभी ये सब काम हमें निपटाएंगे किसी दिन भाई चटकी हो आज ये सब काम मिलता है किसी दिन इसको भी साफ करेंगे तब बढ़िया कर देंगे। चलिए मिलता है गर्म कर देंगे तो इसे थोड़ा सा खोल देता हूँ वरना ये इसी में अटक जाएगा को। हाँ तो इसे हमने थोड़ा सा खोल लिया तो इसे अब हल्का सा इसके ऊपर रख देंगे। यहाँ से अब अवन खोलो अवन की भी यार हालत ख़राब हो रही है साफ करना पड़ेगा जल्दी छुट्टी होती है जिसने और इसे भाई हमने लगा दिया यहाँ पे अवन को लगा दिया और अभी इसे लेते हैं इसे भाई नीचे गर्म करना है तो अभी करते हैं इसे भी गर्म करना है तो इसका इसमें डाल देते हैं। थोड़ा हो जाता है तो अभी देखते हैं
गर्म करने अपने गर्म करने के बाद तो गाइस देखो खाना गर्म हो चुका है, सब रेडी है, बस यहाँ से लेके जाओ, चलते हैं फिर खाना खाने भाई। तो गाइस अभी रात के 10 बज रहे हैं और भाई ये ब्लॉग एडिट करने का टाइम है, तो इस टाइम ये हमने खाना गर्म करके लगेगा। तो खाना वाना खा लिया हमने, तो थोड़ा फ्री हुआ, फ्री हुआ हूँ, बस एडिटिंग करने में बैठ रहा हूँ। ये ब्लॉग मैं आज ही रात में अपलोड करूँगा या कल सुबह है ब्लॉग को अपलोड कर दूँगा। और चलिए ब्लॉग एंड करते हैं यहीं पे। ब्लॉग को लाइक करिए, शेयर करिए, चांस नाम मिलेगा। और हाँ कल ईद है, ब्लॉग कुछ करूँगा खुद करूँ, तो आज ब्लॉग में इतना ही, मिलता है ब्लॉग में। तो स्टे ट्यून्ड में, लाइक शेयर सब्सक्राइब और चैनल, बाय बाय, सी यू।